Zebronics ब्रांड का H81 का मदरबोर्ड है जिसमें आपको M.2 NVMe स्लॉट भी देखने को मिल जाती है। डुअल चैनल का 2 रैम स्लॉट देखने को मिल जाता है जिसमें आप 16 GB तक का रैम अपग्रेड कर सकते हैं। DDR3 वेरिएंट का रैम इस मदरबोर्ड में सपोर्ट करता है। इसके साथ ही इस मदरबोर्ड में आपको PCI का स्लॉट भी देखने को मिल जाता है। फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड वगैरह लगाना चाहे, इंस्टॉल करना चाहे तो इजीली आप इस मदरबोर्ड में ग्राफिक्स कार्ड भी इंस्टॉल कर सकते हैं। डिस्प्ले आउटपुट्स के लिए 2 ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, एक HDMI एक VGA का, यानी कि एक PC में आप 2 मॉनिटर भी कनेक्ट करना चाह रहे हैं तो इजीली कर सकते हैं। इस मदरबोर्ड की वारंटी आपको 2 साल की देखने को मिल जाती है। बात करूं इस मदरबोर्ड की इंडिविजुअल प्राइसिंग की तो 2250 रुपए के आसपास ये मदरबोर्ड ऑनलाइन या ऑफलाइन इजीली अवेलेबल हो जाएगा।